ओ नो, ये क्या हो गया बच्चों। ओ नो, यहाँ तो बहुत सारे एनिमल आ चुके हैं। ओ नो, यहाँ तो डायनासोर है और गंदे गंदे एनिमल आ चुके हैं। यहाँ तो लॉयन भी है, इन्होंने तो बेबीज पर अटैक कर दिया है। ओ नो, ये क्या करें बच्चों, यहाँ तो बेबीज पर अटैक हो चुका है। ओ, ये तो बेबी की पापा मम्मा है, इन पर भी अटैक कर दिया है। ओ, ये तो बहुत खतरनाक खतरनाक एनिमल है, ये तो बहुत गंदे डायनासोर है और बहुत बड़े बड़े डायनासोर है। क्या करें बच्चों, इनकी हेल्प करनी होगी, हमें इनको बचाना होगा। चलो चलो बच्चों, जल्दी करो, कुछ बताओ इनको ताकि बचा सके। चलो चलो फोन लगाते हैं, जल्दी से फोन लगाकर हेल्प के लिए बुलाते हैं। चलो चलो बच्चों जल्दी करो। वाओ हल्क, ये तो हल्क है। चलो चलो हल्क से हेल्प लेते हैं, हल्क हमारी मदद करेगा और इनको डिशुम डिशुम करेगा। हल्क तो बहुत पावरफुल होता है, हल्क के पास तो बहुत सारी पावर है। वाओ हल्क तो डिशुम डिशुम कर रहा है बच्चों, वाओ कितना बढ़िया है। हल्क तो बहुत पावरफुल है, ये तो बहुत बढ़िया से डिशुम डिशुम करता है। वाओ हल्क बहुत बढ़िया, थैंक यू हल्क, थैंक यू हमारी हेल्प करने के लिए, तुम तो बहुत बढ़िया हो, ऐसे ही हमारी मदद करते रहो। थैंक यू, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। वाओ बच्चों, स्पाइडरमैन आ चुका है, अब ये सबको डिशुम डिशुम करेगा। स्पाइडरमैन की गन तो बहुत पावरफुल है, इसका गन भी बहुत पावरफुल है, ये तो बहुत बढ़िया से पिटाई करेगा। वाओ थैंक यू स्पाइडरमैन, थैंक यू हमारी हेल्प करने के लिए, बहुत बहुत थैंक यू। चलो चलो बच्चों जल्दी करो, इन गंदे गंदे डायनासोर को जंगल में छोड़ के आना है, ये तो बहुत गंदे गंदे एनिमल है। चलो चलो जल्दी करो, इन एनिमल्स को उठाते हैं, ये तो बहुत खतरनाक एनिमल है, ये तो लॉयन है। चलो चलो बच्चों जल्दी करो, इनको जंगल में छोड़ के आना है ताकि ये बच्चों को दोबारा परेशान नहीं कर पाएंगे, और अगर बच्चों ये यहाँ रुके तो हमारे बेबीज को परेशान करेंगे। चलो चलो जल्दी करो, इनको डंपर ट्रक में रख के इनको जंगल में छोड़ के आते हैं। जाओ जाओ डंपर ट्रक, जल्दी से जाओ, इनको जंगल में छोड़ के आ जाओ, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। वाओ चलो चलो करो, अभी तो बड़े बड़े डायनासोर बाकी है, इनको भी जंगल में छोड़ के आना है, ये तो बहुत गंदे गंदे डायनासोर है बच्चों। जाओ जाओ ट्रैक्टर, इनको लेकर चले जाओ और इनको जंगल में छोड़ के आओ। वाओ कितना बढ़िया है, अभी सारे जानवर जा चुके हैं। वाओ ये तो डॉगी है, अब तो डॉगी खुश हो चुका है क्योंकि सारे जानवर जा चुके हैं बच्चों। वाओ कितना बढ़िया है। बेबी, चलो चलो बेबी को उठाते हैं, इनकी हेल्प करते हैं, ये तो बहुत परेशान हो चुके हैं। कोई बात नहीं बेबी, अब सब जा चुके हैं, तुम तो यहाँ आराम से बैठ जाओ। वाओ कितना बढ़िया है। चलो चलो ई एफ जी, वाह ये बेबी तो अल्फाबेट सीख रहे हैं। वाह तुम तो बहुत होशियार हो। चलो चलो मिल्क पी लो, मीठा मीठा मिल्क, बहुत बहुत बढ़िया मिल्क है। वाह कितना बढ़िया है, बच्चे तो अल्फाबेट सीख चुके हैं। वाह कितना बढ़िया है, ये तो बंदर मामा है, ये तो छत के ऊपर है। वाह कितना बढ़िया है। एलिफेंट, चलो चलो इसकी मदद करते हैं, इसको आराम से यहाँ रखते हैं। वाह तुम तो बहुत तेजी में भागते हो एलिफेंट। वाह ये तो बेबी एलिफेंट है, ये तो बहुत जल्दी से चलता है बच्चों। वाह कितना बढ़िया है, ये तो बेबी कार है। चलो चलो बेबी कार को बेबी के पास रख देते हैं। वाह यहाँ तो खाना बन रहा है, ये तो बेबी डॉल है और बारबी डॉल भी है बच्चों, ये तो खाना बन रहा है, बच्चों के लिए खाना बन रहा है। वाह कितना बढ़िया है, तुम तो बहुत बढ़िया से खाना बनाती हो। वाह कितना बढ़िया बढ़िया खाना है बच्चों, ये खाना तो बहुत ही टेस्टी है। वाह कितना बढ़िया लग रहा है। वाह और क्या क्या है बच्चों, वाह ये तो बहुत बढ़िया खाना बना रही हैं, तुम दोनों तो बहुत बढ़िया से खाना बनाती हो। वेरी गुड, वाह तुम्हारा खाना तो बहुत टेस्टी होता है। वाह ये क्या है, ये तो बेबी की मम्मा है, इनके पास तो बहुत बढ़िया बैग है, इसमें एनिमल्स आते हैं। वाह कितना बढ़िया बढ़िया टॉयज है बच्चों। वाह यहाँ तो बहुत सारा टॉयज है। चलो चलो बच्चों सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब करो, रेड वाला बटन जल्दी से दबा दो। वाह ये तो कितना बढ़िया एनिमल है। चलो चलो इनको हेल्प करते हैं, इनको यहाँ से उठा देते हैं बच्चों। वाह कितना बढ़िया है, तुम तो बहुत ही समझदार हो, इनकी हेल्प करते हो। वाह यह तो अपने एनिमल है, ये तो काऊ है, ये तो चारा खा रही है, और यहाँ पर बकरी भी है, गोट। वाह कितना बढ़िया है, ये काऊ तो बहुत बढ़िया समझदार है, ये तो यहाँ आ गई है। चलो चलो इसको चारा खिलाते हैं बच्चों, ये तो बहुत भूखे लग रहे हैं जानवर। वाह ये तो अच्छे वाली एनिमल है बच्चों। वाह कितना बढ़िया लग रहा है। पैरेट, चलो चलो पैरेट तुम तो उड़ जाओ यहाँ से, बहुत बढ़िया पैरेट, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। वाह कितना बढ़िया लग रहा है। ओ यहाँ तो बहुत सारे एनिमल्स है। थानुस, चलो चलो थानुस को उठाते हैं, इसके पास तो रेड कलर का बहुत प्यारा सा स्कूटर है, ये स्कूटर तो बहुत ही बढ़िया है। थानुस तो बहुत पावरफुल है बच्चों, इसका स्कूटर बहुत ही बढ़िया है, ये तो यहाँ से जा रहा है। वाह ओला कार, चलो चलो ओला कार की हेल्प करते हैं, इसको सीधा कर देते हैं। यहाँ तो बहुत सारा ऑटो है, यहाँ तो बहुत बढ़िया बढ़िया टॉयज है बच्चों। ऑटो सीएनजी ऑटो, येलो एंड ग्रीन कलर का ऑटो है, इसकी हेल्प कर देते हैं। यहाँ तो बहुत सारे ऑटो है बच्चों, ब्लैक एंड येलो कलर का भी ऑटो है, ये भी सीएनजी ऑटो लग रहा है बच्चों। वाह कितना बढ़िया है, यहाँ तो बहुत सारे ऑटो है। बतख, चलो चलो बतख को यहाँ से ले जाते हैं, इसको नहलाते हैं। वाह कितना बढ़िया है। और भी ऑटो है बच्चों, चलो चलो इनकी हेल्प करते हैं, इन सभी को यहाँ से उठाकर रख देते हैं। ये तो एनिमल वाली कार है, इसको तो जंगल में छोड़ के आना होगा, ये तो जू जा रही है जंगल में छोड़ने के लिए। वाह वाह चलो चलो जेसीबी से ट्रैक्टर में मिट्टी भरते हैं। हमारा जेसीबी बहुत हेल्प करता है बच्चों, जेसीबी बहुत ही समझदार है और ये हमारी हमेशा मदद करता है। जेसीबी तो बहुत पावरफुल है बच्चों, ये तो हमेशा ट्रैक्टर में मिट्टी भरता है। वाह कितना बढ़िया लग रहा है। थैंक यू जेसीबी, थैंक यू हमारी हेल्प करने के लिए, बहुत बहुत थैंक यू। वाह ट्रैक्टर, वाह चलो चलो ट्रैक्टर जाओ यहाँ से, इसको जंगल में लेके आना है। वाह कितना बढ़िया है।
वाह ट्रेन, दो बोगी वाला ट्रेन, यहाँ तो बहुत सारा टॉयज है बच्चों। वाह हेलीकॉप्टर, चलो चलो हेलीकॉप्टर को उड़ाते हैं। वाह हेलीकॉप्टर तो बहुत बढ़िया से उड़ता है, कितना बढ़िया हेलीकॉप्टर है। ये हेलीकॉप्टर तो बहुत ही शानदार है बच्चों। वाह यहाँ तो बहुत सारा टॉयज है। वाह कैप्टन का, वाह कितना बढ़िया बढ़िया है। यहाँ तो ओ ये तो कैट है, ये तो बहुत तेजी में भागती है। वाह ट्रेन, चलो चलो ट्रेन को चालू करते हैं। दो बोगी वाला ट्रेन, ये तो मालगाड़ी ट्रेन है, ये तो बहुत तेजी से चलता है बच्चों। वाह कितना बढ़िया ट्रेन है, बहुत तेजी में भाग रहा है। और क्या है बच्चों, डोरेमोन तुम तो बहुत बढ़िया ड्रम बजाते हो। एलिफेंट तुम भी बहुत बढ़िया बजाते हो, तुम तो दोनों ही बहुत बढ़िया ड्रम बजाते हो। तुम दोनों बहुत बढ़िया लगते हो ड्रम बजाते समय, ऐसे ही ड्रम बजाते रहो, तुम्हारा ड्रम बच्चों को बहुत बढ़िया लगता है। झूला, वाह ऑरेंज कलर का झूला, ऑरेंज कलर का झूला बच्चों को बहुत पसंद होता है बच्चों। एरोप्लेन, ये तो रोबोट वाला एरोप्लेन है बच्चों। वाह ये तो रोबोट में बदल जाता है, इसके अंदर तो ऑरेंज कलर का रोबोट है। वाह ये एरोप्लेन तो गोल गोल घूमता है बच्चों। वाह तुम तो बहुत बढ़िया से घूमते हो, तुम तो बहुत बढ़िया हो एरोप्लेन। वाह कितना बढ़िया है। और क्या क्या है बच्चों, यहाँ तो कार भी है, ये तो ब्लू कलर का कार है। वाह कितना बढ़िया कार है, ये भी रोबोट वाला कार है। और ऑरेंज कलर की कार, ये तो बहुत बढ़िया वाली कार है। ये कार तो बच्चों को बहुत पसंद होती है, ये भी रोबोट वाली कार है। वाह कितना बढ़िया है। और क्या है बच्चों, चिड़िया, बतख,